अमित जी, खर्चा ऐसा है जी जैसे हरा चारा, सूखा चारा हाँ हाँ और अनाज, वैक्सीन, दवाई, जी ये सब टोटल मिला के साल में एक बकरी का 8 से 10 हजार रुपया खर्चा आएगा। जी और एक बकरी 14 महीनों में 2 बार ब्याएगी, जी तो आप कम से कम एवरेज 14 महीने में 2 बार ब्याने की 1.5 बच्चे की आप औसत लगाओ, तो 2 बार ब्याएगी तो 3 बच्चे होंगे। बिल्कुल। और 3 बच्चों के बकरी का बच्चा हम्म 8-7 महीनों का 8 से 10 हजार रुपए का बिकेगा। जी 8 हजार का भी मान के चलो तो 3 बच्चों का 8 या 24, हाँ हाँ 24 हो गया। आप 10 हजार रुपया खर्चा निकाल दो, फिर भी आपको 14 भी नहीं, आप 10 हजार मान के चलो। हाँ इससे ज्यादा डिंग मारने से कोई फायदा नहीं। जी